क्या आपके एम्पलीफायर से भी म्यूजिक से ज़्यादा हमिंग की गंदी आवाज़ आती है? सिर्फ एक तार का कमाल है और ये हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। सबसे पहले अपना फिल्टर कैपेसिटर चेक करें। अगर कैपेसिटर फूला हुआ है या कमजोर है तो एसी वोल्टेज लीक होकर हमिंग पैदा करता है। इसे तुरंत बदल दे। दूसरा, वॉल्यूम बटन की बॉडी से एक तार को कनेक्ट करें। एम्पलीफायर को मेन ग्राउंड GND से जोड़ दे। 90% हमिंग यही खत्म हो जाएगा। उसके बाद इनपुट के लिए हमेशा अच्छी क्वालिटी का सील्ड वायर का उपयोग करें। खुली तार में सिग्नल नॉइस पकड़ लेती है। अब सुनिए एकदम साफ और सुंदर आवाज। ऐसे ही एम्पलीफायर रिपेयरिंग के लिए NK Tech हिंदी को फॉलो एंड सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए कमेंट करें।